नमस्कार। नीता सिंह किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपने एक फेमस प्रोवर्ब सुना ही होगा, हेल्थ इज वेल्थ। सच में निरोगी शरीर ही हमारा प्रथम सुख है और यही हमारी सबसे बड़ी पूंजी है। आइए मैं आप लोगों के लिए अपने किचन के खजाने से एक बेहद ही गुणकारी औषधीय रेसिपी परोसती हूँ। आपको याद होगा मैंने अपने पिछले 2 वीडियो में काढ़ा और ग्रीन स्मूदी बनाना बताया था, जो हमारे चैनल नीता सिंह किचन पर उपलब्ध है। आइए इस बार मैं हरसिंगार के पत्ते का काढ़ा बनाती हूँ, जो चमत्कारिक औषधीय गुणों से भरपूर है। 4 लोगों के लिए हरसिंगार का काढ़ा बनाने के लिए हमें इन सामग्रियों की आवश्यकता होगी। 20 हरसिंगार के पत्ते, 20 तुलसी पत्ते, 10 काली मिर्च, 15 से 20 ग्राम अदरक, स्वादानुसार काला नमक, 1 चम्मच देसी घी, 1 लीटर पानी। आइए अब इन सामग्रियों से हरसिंगार का काढ़ा बनाते हैं। सबसे पहले एक भगोने में हम पानी ले लेंगे। ये पानी 1 लीटर है। जब तक हमारा पानी गर्म होता है, हम इन सामग्रियों को एक खलमुसल लेकर उसमें कूट लेते हैं। सारी हरसिंगार की पत्तियों को ले लेंगे। तुलसी का पत्ता डाल लेते हैं। इसके बाद इसमें गोल मिर्च डाल लेते हैं, अदरक डाल लेते हैं और जब तक हमारा पानी गर्म हो रहा है तब तक हम इन सामग्रियों को अच्छी तरह से कूट लेते हैं। इन्हें कूट लेने से इनके सारे तत्व हमारे काढ़े में अच्छी तरह मिल जाएंगे। आइए हम इसे कूट लेते हैं। यहाँ मैं आपको बता दूं कि हरसिंगार को कुछ क्षेत्रों में पारिजात भी कहते हैं। इसके पत्ते काफ़ी हरे होते हैं, इसका फूल उजला होता है और फूल की डंठल नारंगी रंग की होती है। यहाँ मैंने आपके पहचान के लिए कुछ फूल रखे हुए हैं, लेकिन मैं इसे काढ़े में प्रयोग नहीं कर रही हूँ। चलिए मैं आपको हरसिंगार का पेड़ भी दिखाती हूँ, जो हमारे घर के कैंपस में है। अब ये पानी उबलना शुरू हो चुका है। अब हम इन सारी सामग्रियों को इस उबलते हुए पानी में डाल देंगे। इन सारी सामग्रियों को 20 मिनट हम उबलने देंगे, जिससे इन सारी सामग्रियों के औषधीय गुण इस काढ़े में आ जाएं। 15-20 मिनट उबालने के बाद ये पानी हमारा लगभग आधा रह जाएगा। जब पानी आधा हो जाएगा तो हमारा काढ़ा तैयार हो जाएगा। सारा मिश्रण 20 मिनट तक अच्छे से उबल चुका है और काढ़ा तैयार है। अब इसे शीशे के जार में छन्नी से छान लेते हैं, जिसे हम आवश्यकता अनुसार सुबह खाली पेट और शाम में भोजन से 2 घंटा पहले उपयोग कर सकते हैं। यह काफ़ी गुणकारी और लाभदायक है। उपयोग करने से पहले इसमें काला नमक स्वादानुसार और 1 चम्मच देसी घी मिला लें। मैं इसमें अभी मिला लेती हूँ। तो लीजिए, इस काढ़े का आवश्यकता अनुसार उपयोग कीजिए। इसमें चमत्कारिक औषधीय गुण है। ये काढ़ा गठिया, साइटिका, जोड़ों का दर्द, सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार इत्यादि में रामबाण की तरह काम करता है। हमारा मकसद उन हर्बल और वनस्पतीय औषधियों के बारे में जागरूक करना है, जिनका प्रयोग हमारे पूर्वज तो करते थे, लेकिन आज हम भूल चुके हैं। यदि आपको मेरी ये रेसिपी उपयोगी एवं लाभप्रद लगी हो
तो कृपया लाइक करें, शेयर करें एवं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा बेल आइकन को क्लिक करें। धन्यवाद।